एक गांव में मोहन नाम का किसान रहता था। उसके पास एक शरारती बंदर था। बंदर खेतों में किसान की मदद करता, पर कभी-कभी मस्ती भी करता। एक दिन किसान का बैल बीमार हो गया और फसल खेत में पड़ी थी। मोहन परेशान हुआ। तभी बंदर ने बैल की जगह हल खींचना शुरू कर दिया। गांव वाले देखकर दंग रह गए। मोहन ने मुस्कुराकर कहा, सच्चा साथी यही है। उस दिन से बंदर को सबने हीरो मान लिया।